अस्सलामुअलैकुम, आप सबका वेलकम है मेरे एप्पल ऑफ लिटिल हैंड्स में। इट्स मी हया। यह हमारा छोटू सा गार्डन है आउटडोर। जैसा कि ये रमजान का महीना है, इसमें हमें पूरे दिन की रूटीन बनानी चाहिए, वक्त पे इबादत करनी चाहिए, फर्ज के साथ नफली इबादत भी करनी चाहिए। टाइम टेबल बनाने से टाइम पे होमवर्क करेंगे और टाइम पे खेलेंगे। बकाया जो टाइम बचेगा उसमें मम्मा की हेल्प करनी चाहिए, जो कि मम्मा का भी तो रोजा होता है। मैं भी मम्मा की हेल्प करना सीख रही हूँ। हम घर के सारे काम तो नहीं कर सकते। पढ़ने के बाद हम बुक्स बैग में रख सकते हैं, खाना खा के बर्तन उठा सकते हैं, अफ्तारी का सामान टेबल पे रख सकते हैं। मतलब बच्चे सब कुछ करेंगे। लाइक एंड फॉलो करके जाना। अल्लाह हाफिज।